दोस्तों हम लोगों ने ये प्रोसेस कंप्लीट किया इसे लगाने का। तो हम लोगों ने रूटिंग पाउडर का यूज़ किया है इस बार। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्लांट को हमने इसके अंदर डाल लिया है, लेकिन इसके नीचे ओल नहीं लगाया है ताकि इसका जो रूट है निकले। इसे ज़्यादा पानी नहीं बल्कि वाटर स्प्रे से आप इस तरह से इसे स्प्रे लगा सकते हैं। तो इस टेक्निक से हम लोग काम करेंगे, लेकिन हमें चाहिए कुछ ऐसा जो पौधों को थोड़ा ऑक्सीजन मिले। ऑक्सीजन के लिए हमें क्या चाहिए, हमें इसे बंद कर देना चाहिए और इसके ऊपर जो यहाँ पर एक होल लगा दिया, एक होल हम लोगों ने यहाँ पर लगा दिया। ये जो होता है ये ऑक्सीजन जाए, तो ऐसा नहीं इसके अंदर ये दब जाकर मर जाएंगे। तो ये हम लोगों ने ऑक्सीजन के लिए खोला है।